हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बेल्च का मतलब क्या होता है जानेंगे। बेल्च का मतलब होता है डकारना, डकार आना, डकार लेना, उगलना, फेंकना। अब चलिए इसके एग्जाम्पल से इसको और अच्छी तरह समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है ही गेव ए लॉर्ड बेल्च। इसका मतलब हुआ उसने जोर से डकार ली। नेक्स्ट एग्जाम्पल है इट इज नॉट प्रॉपर टू बेल्च आउट। डकारे लेना उचित नहीं है। सो लाउडली, इतनी जोर से। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ इतनी जोर से डकारे लेना उचित नहीं है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।